ये सीगल पिछले 6 सालों से इंग्लैंड के एक शॉप में से चिप्स का पैकेट को चुरा रहा है। दरअसल इस सीगल्स को आपने ऐसी हरकत करते हुए बहुत सारी वीडियो देखी होगी, जहाँ पे वो किसी का खाना छीनकर भाग जाता है या किसी पर अटैक कर देता है या तो किसी से जबरदस्ती खाना छीन लेता है। बट इस सीगल ने हद पार कर दिया है, क्योंकि दुकानदार ने बताया है ये सीगल 6 सालों से चिप्स का पैकेट को चुरा रहा है और सिर्फ पिछले 2 महीने में इसने 30 पैकेट को चुरा लिया है। दुकानदार ने इस सीगल का नाम स्टीवन रखा है और अब इससे बचने के लिए कस्टमर को पैसे भी दे रहा है, ताकि वो ध्यान रखे कि उनके एंट्री करते वक्त ये भी ना घुस जाए। एंड ऐसी और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें।